सब्सक्राइब कीजिए डिजिटल धनंजय चैनल को और बेल आइकन को दबाइए डिजिटल टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। मैं हूं धनंजय और आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल डिजिटल धनंजय में। आज मैंने एक कूलविंक्स से 3 चश्मा बंद मंगाया है, जिसमें एक गॉगल्स है और 2 नॉर्मल आई ग्लासेस है। तो देखते हैं हम लोग कैसा है ये। इसका बॉक्स तो बहुत अच्छा लग रहा है। अभी मैंने इसको खोला है तो अंदर देख लेते हैं क्या है इसमें। देखिए बहुत अच्छा है, इसमें कवर दिया है, तीनों का सेम जैसा है। इसमें 2 आई ग्लासेस हैं और एक गॉगल्स है। तो पहला हम लोग खोल के देखते हैं इसमें क्या है। तो इसमें गॉगल्स है, ये मैंने अपने लिए मंगाया है। बहुत ही अच्छा देखने में लग रहा है। ये गॉगल्स नहीं, ये आई ग्लास है। तो देखिए कितना अच्छा है, प्रीमियम लुक दे रहा है ये। और मैं अपने चेहरे पे वियर करके भी आपको दिखाऊंगा। फिलहाल तो मैं अनबॉक्स कर रहा हूँ उसको। दूसरा में देख लेते हैं क्या है इसमें भी आई ग्लास ही है और ये इससे भी अच्छा लग रहा है। ये देखिए बहुत ही क्यूट सा लुक देगा ये भी अच्छा है, लेकिन ये ज़्यादा बेटर लग रहा है। लेकिन ये मजबूत है, इससे ये गिरेगा तो नहीं टूटेगा। और ये हो सकता है टूट जाए, लेकिन इसके चारों तरफ दिया हुआ है। फ्रेम बहुत अच्छा है इसका, मजबूत। और तीसरा देखते हैं इसमें क्या है। पैकिंग बहुत अच्छा से किया हुआ है। इसके अंदर ये आपको कपड़ा भी दिया है इसको साफ करने के लिए। ये गॉगल्स मुझे ज़रूरत था। ये देखिए बहुत ही अच्छा लुक दे रहा है, प्रीमियम लुक है। और ये तीनों कीमत मुझे बहुत ही किफ़ायती पड़ा है। ऑफ़र प्राइस में मुझे 1314 रुपये में ये सारा प्राइस मिल गया, जबकि इसका जोड़ा था मैंने तो 4000 के आसपास इसका कीमत पड़ा था तीनों। तो ये देखिए तीनों एक जगह में रखता हूँ। आप बताइए कैसा लगा। ऐसे रख लेते हैं। तो मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है। अब मैं इसको वेयर करूँगा, फिर बताऊँगा कि कैसा ये फील कर रहा है, मुझे कैसा लग रहा है। तो धन्यवाद दोस्तों, उम्मीद करता हूँ अच्छा लगा होगा वीडियो। अच्छा लगा तो शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।